आज का हमारा टॉपिक क्या है बेटा? भूकंप। क्या है बेटा? भूकंप। आज हम बात करेंगे, आप लोगों ने देखा है कि भाई भूकंप आता कैसे है, पहले भूकंप का अर्थ होता क्या है ये हम लोग समझते हैं। याद रखना, भूमि का कांपना, किसका कांपना बेटा? भूमि का कांपना क्या कहलाता है? भूकंप कहलाता है। बात समझ आएगा आपको? आप लोगों ने देखा होगा कि भूमि का कंपन करना है, भूमि का कंपन क्या कहलाता है बेटा? भूकंप कहलाता है, ये आपको पता होना चाहिए। चाहे वो कैसे भी कांपे भूकंप कहलाएगा, चाहे वो हमारे तनाव मूलक बल से एकदम से टूट जाए चट्टान, उससे पृथ्वी कांप जाए, या फिर हमारी ज्वालामुखी फट जाए, वहां से जमीन हमारी कांप जाए, या फिर हमारे पास चट्टान का क्या वो एकदम से टकरा जाए, तब हमारे पास में एक टूट जाए, मतलब जमीन हिल जाए, तब भी हम लोग उसको क्या बोलेंगे? भूकंप। सीधा बात यह है कि पृथ्वी का हिलना ही क्या कहलाता है? भूकंप कहलाता है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। याद रखना है, आप लोगों ने देखा कि भूकंप हमारे कई जगह, समुद्र में भी आ सकता है भूकंप, ऐसी बात नहीं समुद्र में नहीं आएगा, जमीन में तो आता ही आता है, आपको पता होना चाहिए। लेकिन हमारा जमीन के साथ साथ में समुद्र में भी आता है। समुद्र की यदि प्लेट हिल जाए तो आपको पता होना चाहिए, समुद्र के अंदर यदि भूकंप आता है तो इस बात का विशेष ध्यान रखना कि उसमें लहर उठने लगती है। समझाएगा आपको? लहर उठने लगती है, उसे ही हम लोग जापानी भाषा में सुनामी कहते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? उसको हम लोग सुनामी कहते हैं। लेकिन हम बात करेंगे भूकंप के बारे में, तो भूकंप के बारे में ध्यान से सुनिएगा सब लोग। बेटा आपने भूकंप के बारे में पढ़ा है और नहीं पढ़ा होगा कोई बात नहीं, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, आपको हर एक जानकारी इसमें मिल जाएगी। भूकंप का शाब्दिक अर्थ यह है कि भाई हमारी भाई किसका? भूमि का कांपना। भूमि का क्या होना बेटा? कांपना ही क्या कहलाता है? भूकंप कहलाता है। पहली बात समझ आई आपको। लेकिन भूकंप आते हैं तो कैसे आते हैं ये पहले समझना। एग्जांपल मान लीजिएगा, जमीन के अंदर भूगर्भ में आपको पता होगा कि किसी न किसी प्रकार की घटना हुई होगी, चट्टान का टकराना या चट्टान का टूट जाना या चट्टान का हमारा तनाव मूलक बल या फिर संपीड़न बल जो भी लगना हो, उसके कारण हमारे पास जहां पर से ये क्या होता है? भूकंप आता है। जहां भूकंप हमारे पास जमीन के अंदर से उत्पन्न होता है, उसे क्या कहा जाता है बेटा? उसे फोकस कहा जाता है। उसे क्या कहा जाता है? उसे फोकस कहा जाता है। इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा। जहां पर से भूकंप उत्पन्न होता है उसे क्या कहा जाता है? भूकंप कहा जाता है, मतलब कि फोकस कहा जाता है। लेकिन यही वाला भूकंप आपको पता होना चाहिए, यही तरंग लहर जहां से निकलेगी, ये ध्यान दीजिएगा, और जहां पर जमीन के ऊपर आएगी, मान लो ये जमीन है और जमीन के जहां पर ये पहली, और याद रखिएगा ये बिल्कुल 90 डिग्री होती है। कितने डिग्री होती है बेटा? ये 90 डिग्री। इसे क्या कहा जाता है? तो याद रखना होगा, इसे ईपी सेंटर कहा जाता है। इसे क्या बोला जाता है बेटा? इसको ईपी सेंटर कहा जाता है। ये ध्यान दीजिएगा। कौन सा सेंटर बोलते हैं इसको? ईपी सेंटर। जहां से भूकंप क्या होता है? निकलता है, उसे हम लोग बोलते हैं फोकस। और ये 90 डिग्री में जहां पर पृथ्वी के ऊपर जहां से प्रारंभिक बिंदु या सबसे पहले जहां तरंग पहुंचती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? ईपी सेंटर। याद क्लियर होगी बातें? याद रखना है। तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर से ये ईपी सेंटर बनता है, यहीं पर से हमारी तरंग शुरू हो जाती है। क्या शुरू हो जाती है बेटा? यहाँ से तरंग शुरू हो जाती है। अब तरंग कैसे शुरू होंगी इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर आपको पता होना, जब तरंग आएगी तो सबसे पहले जो तरंग बनेगी वो आपको पता होना चाहिए कि जो सबसे पहले तरंग बनेगी उसका नाम होता है पी तरंग। कौन सी तरंग होती है बेटा? पी तरंग। लेकिन एक बात आपको सबसे पहले बता दूं कि जब भी भूकंप आता है तो एक गैस का सबसे ज्यादा रिसाव होता है, उसका नाम होता है रेडॉन गैस। कौन सी बेटा? रेडॉन। तो याद रखना होगा कौन सी गैस आती है? रेडॉन गैस का क्या होता है? स्रावण होता है या निकलती है ना। तो ये संकेत होता है कि भूकंप आने से पहले सर्वाधिक गैस की मात्रा, किसकी मात्रा निकल जाती है? रेडॉन गैस की मात्रा बढ़ जाती है। इससे समझ में आ जाता है कि भूकंप आने वाला है। क्लियर हो गया? कुछ समय पहले होता है ये ध्यान देना। अब रेडॉन गैस निकल गई, इससे हमें पता लग जाता, लेकिन हम उतनी देर में कुछ कर नहीं पाएंगे, ये बात समझिएगा, है ना। आगे ध्यान देना। तो क्वेश्चन आता है कि भूकंप आने पर कौन सी गैस की मात्रा बढ़ जाती है बेटा? रेडॉन गैस की मात्रा बढ़ जाती है। क्लियर हो गया यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं। अब बेटा जब हम बात करेंगे कि यहाँ पर जब ये फोकस आ रहा तो सबसे पहले जो तरंग आती है उसका नाम होता है पी तरंग। इसको बोलते हैं प्राइमरी वेव्स। आपने नाम सुना होगा, प्राइमरी वेव्स कहते हैं। जो पी तरंग है वो पहले आएगी,
सेकंड नंबर पे जो जाएगी हमारे पास में, ये तरंग आपको ध्यान रखना होगा, ये सेकंड नंबर की जो तरंग होगी इसका नाम होता है एस तरंग। कौन सी तरंग होती है भाई साहब? एस तरंग। क्लियर हो गया बेटा, है ना। इसके बाद में जो सबसे बड़ी तरंग आएगी वो आपको पता होना चाहिए। सबसे बड़ी तरंग होती है या ये जो सबसे क्या है खतरनाक तरंग होती है वो होती है हमारी एल तरंग। कौन सी तरंग होती है बेटा? ये एल तरंग। क्लियर हो गई यहां तक आपको? अब समझ आएगा, आगे देखिए। आपने यहां तक देखा, अब इस चीज को समझिएगा। जब हमारे पास में एल पी तरंग, एस तरंग और एल तरंग आई, सेकेंडरी और फिर आपने देखा होगा लार्ज, है ना। प्राइमरी, सेकेंडरी और एक लार्ज आपने पढ़ा होगा, समझ आया? आगे देखते हैं। यहां पर हम लोग सबसे पहले पी तरंग की बात करेंगे बेटा। कौन सी तरंग की बात करेंगे? पी तरंग। क्या है ये पी तरंग? इसको प्राथमिक तरंग भी कहते हैं। क्या बोलते हैं बेटा इसको हम लोग? प्राथमिक तरंग भी कहेंगे, ये बात का ध्यान देना है। प्राथमिक तरंग समझना है। अब बात आती है प्राथमिक तरंग में। अब यहां पर ये तरंग बेटा आपको पता होना चाहिए, इनकी गति सर्वाधिक होती है। गति क्या होती है बेटा? सर्वाधिक होती है। इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा, गति बहुत तेज होती है इनकी। अब कितनी तेज होती है ये भी तो पता हो, तो ये आपको पता होगा बेटा 8 किलोमीटर प्रति सेकंड। एक सेकंड में कितने किलोमीटर चलती है बेटा? ये 8 किलोमीटर चलती है। इस बात का ध्यान दीजिएगा, एक सेकंड 8 किलोमीटर चलती है, ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग कि जब इसकी 8 किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड हो गई है तो याद रखिएगा, ये आपको पता होना चाहिए, ये हमारे पास में ठोस में भी चल लेती है और ये कहां चल लेती है? द्रव में भी चल लेती है, ये ध्यान देना है। लेकिन इस बात को आपको समझना पड़ेगा कि हमारे पास जब इसकी गति सबसे ज्यादा तेज होती है, लेकिन ये तेज तो होती है लेकिन ये नुकसानदायक नहीं होती है। नुकसान इसमें होता है बहुत कम, ना के बराबर। ये नुकसान ना के बराबर होता है, ना के बराबर। भूकंप तो भूकंप होता है, लेकिन नुकसान तो हो गई, थोड़ा सा होगा। बाकी आपके घर में थोड़ी सी भी आपका यदि झटका पड़ा तो आपको पता नहीं, घर में हल्का सा क्रैक तो आएगा। क्रैक का मतलब होता जानते हैं आप लोग, थोड़ा ना थोड़ा तो घर में नुकसान होगा। समझ आ गया आपको? आगे अब हम बात करेंगे कि ये जो तरंग होती है इसमें आपको समझ आ गया। पहली 3 बात को याद रखना। पहली कौन सी बात बेटा? प्राथमिक तरंग की गति कैसी होती है ना? बहुत तेज होती है, सर्वाधिक होती है। कितने किलोमीटर प्रति सेकंड होती है? 8 किलोमीटर होती है। पूछा जा सकता है कि ये कौन कौन से में गमन कर लेती है, तो भूतरा में। और पूछा जा सकता है कि इसमें नुकसान होता है लेकिन ना के। क्लियर हो गया बेटे यहाँ तक? आगे चलते हैं। अब यहाँ पर ये तरंग तो आती है, बहुत तेजी से चलती है, ये बात ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर इसको बोलते हैं हम लोग ईपी सेंटर के आसपास में प्राथमिक तरंग आई है। अब आएगी हमारी दूसरी तरंग। दूसरी तरंग कौन सी आएगी बेटा? इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब हमारे पास आएगी कौन सी? एस तरंग। कौन सी तरंग आएगी बेटा? एस तरंग। इस चीज को समझते हैं। अब आएगी हमारे यहां पर लिख देते हैं हम लोग एस तरंग। ठीक है बेटा? एस तरंग। एस तरंग मतलब होता है द्वितीयक तरंग, है ना? द्वितीयक तरंग, समझना, सेकेंडरी वेव्स। इसको समझिए। देखिए बेटा क्या होता है, कई बार आपके मन में ये क्वेश्चन आता होगा कि सर इनकी गति क्या होती होगी, है ना? तो याद रखना, ये आपको पता होना चाहिए। ये जो होती है, ये तरंग है, ये हमारे पास है, इनकी गति मध्यम होती है, मतलब ज्यादा तेज नहीं होती, बस इतना है कि इससे थोड़ी कम होती है। अब कितनी होगी? तो ये भी आपने देखा होगा कि हमारे पास में ये 5 से लेकर 6 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है बेटा। 5 से 6 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। लेकिन एक बात और ध्यान रखना है, ये जो तरंग होती है, इनकी जो मोटाई होती है, जमीन में मोटाई जो होती है, वो आपको पता होना चाहिए। जमीन में इसकी जो मोटाई है, ऊपर से हम लोग यहां से बात करें तो इसकी 50 किलोमीटर होती है बेटा। कितनी किलोमीटर होती है मेरे भाई? 50 किलोमीटर होती है। ये बात समझना है आपको, ठीक है? दूसरी बात समझना, अब ये 5 से 6 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है, तो याद रखिएगा इसकी ये गति कितनी होती है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ये भी गति हमारी कितनी होगी? तो ये 50 से लेकर 250 किलोमीटर तक होगी। कितने किलोमीटर होगी बेटा? 250 किलोमीटर के आसपास होगी। बात समझ आपको? 50 से 250 किलोमीटर के आसपास होगी, मतलब ये जमीन की इतनी मोटाई तक ये कंपन करेगा। बात क्लियर हो गई? इसके बाद समझिएगा, अब हम लोग बात करेंगे कि ये तरंगें हमारे घर में क्या होती है बेटा? नुकसान पहुंचा देती है। ये बात ध्यान दीजिएगा, नुकसान कर देती है।
यदि ये तरंग यदि आ गई आपके घर के आसपास तो याद रखिएगा आपके घर में क्या होगी, छोटी मोटी मोटी दरार पड़ जाएंगी। घर आपका बिल्कुल क्या होगा, है ना, अस्त व्यस्त टाइप का हो जाएगा। बात समझाइए आपको, आगे ध्यान दीजिए। लेकिन आती है हमारे पास में अब लास्ट तरंग जिसका नाम होता है एल तरंग। कौन सी तरंग बेटा? एल तरंग। इस बात का ध्यान रखना, एल तरंग। ये एल तरंग मतलब लार्ज, बृहद तरंग कहते हैं इसको हम लोग, है ना। अब याद रखिए ये इसको बोलते हैं बृहद तरंग। सोचो ये तरंग यदि बिल्डिंग पर आ गई या आपके स्थान पर आ गई, लेकिन इसकी पहले सोचिएगा इनकी गति क्या होती है। इनकी गति बिल्कुल मंद होती है। मंद का मतलब जानते हैं हम लोग, गति बिल्कुल धीमी होती है, लेकिन सबसे खतरनाक होती है। ये बात समझिएगा। आपने देखा कि इसकी जो मोटाई होती है वो हमारे पास में 250 किलोमीटर के आसपास से लेकर कितना बेटा, 700 किलोमीटर तक होती है। बात का ध्यान दीजिएगा। इसमें आपने ये भी देखा होगा कि यदि हम लोग इसके किलोमीटर की स्पीड की बात करें तो इसकी स्पीड हमारी 1.3 से मतलब 1.5 से लेकर 1.5 से लेकर 3 किलोमीटर के आसपास तक होती है। इस बात का ध्यान दीजिएगा। इसमें यह समझने वाली बात यह है कि जब ये हमारे पास गति करेगी तो ये बहुत आराम से करेगी, लेकिन याद रखना होगा सबसे ज्यादा हमारे पास नुकसान कौन सी तरंग करती है ना, ये हमारे पास लार्ज तरंग या एल तरंग करेगी। बात समझाइए बेटा आपको। इसी चीज को समझना था कि हमारे पास में जो सबसे ज्यादा नुकसान होता है, सबसे ज्यादा खतरनाक जो तरंग होती है वो कौन सी तरंग होती है, एल तरंग होती है। यहां तक क्लियर हो गई बातें आपको? आगे बढ़ते हैं। अब बेटा यहां आप लोगों ने देखा कि हमारे पास में ये तरंग जो दिखाई दे रही है आपको, ये तरंग हमारे लिए सही, आपको ये बात पता होगा कि सबसे ज्यादा नुकसानदायक ये है ना, सबसे ज्यादा नुकसानदायक ये, उससे कम वो और फिर सबसे कम ये। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, हमारे पास में ये तरंग आपको पता होना चाहिए कि ठोस में चलती है। किसमें चलती है बेटा? ये ठोस में चलने वाली तरंग है। और ये भी कौन सी तरंग हमारी, ये भी ठोस में चलने वाली तरंग है। लेकिन याद रखना ये द्रव में आते ही क्या हो जाती है, ये समाप्त हो जाती है। जैसे द्रव में आएंगी क्या हो जाएंगी बेटा, ये समाप्त हो जाएंगी। बात समझ आएगी आपको? इसीलिए इस बात को समझना था। अब आती है कि हमारे पास में जब ये आ गया तो यहाँ पर भूकंप को मापने के लिए एक पैमाना बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है बेटा? पैमाना बनाया जाता है। अब याद रखना है उस पैमाने को हम लोग समझेंगे, उसका नाम क्या होता है, तो जिसका नाम होता है, हम लोग भूकंप को नापते हैं तो, है ना, सिस्मोग्राफ के नाम सुना होगा आपने। सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ क्या करेगा, पहले तो ये देखना पड़ेगा हमको सिस्मोग्राफ का काम क्या है। ठीक है बेटा, चलो हम लोग इसको समझते हैं। लेकिन पहले इसके पहले मैं आपको बता दूं पहले थोड़ी सी बात। हमारे यहाँ आप लोगों ने देखा होगा कि पूरा का पूरा जो एरिया दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पर आप समझेंगे कि प्रशांत महासागर का नाम सुना होगा आप लोगों ने। ये जो एरिया दिखाई दे रहा है हमारे वाले में, जो पूरा वर्ल्ड मैप है, और वर्ल्ड मैप के इधर साइड वाले भाग की बात करेंगे तो सोचिए इधर से यहाँ पर, है ना, देखो ये हमारा उत्तर अमेरिका आ गया, ये दक्षिण अमेरिका आ गया, ये ऑस्ट्रेलिया आ गया। यहाँ से इधर की बात करें, ये पूरा जो बेल्ट दिखाई दे रहा है आपको, ये बेल्ट यहाँ रेड दिखाई दे रहा है, यहाँ पर पूरे विश्व के कितने परसेंट बेटा, 63 या 63% हमारे पास में क्या होते हैं, भूकंप आते हैं। समझा गया आपको? इस बेल्ट में हमारे पास में क्या आते हैं, 63%। तो ये इसको हम लोग बोलते हैं महासागर, प्रशांत महासागरीय पेटी के नाम से जाना जाता है। क्लियर हो गया ये बातें, है ना? आगे बढ़ते हैं। अब आती है बात कि हम लोग बात करेंगे कि मध्य महाद्वीपीय पेटी, इसमें हमारे पूरे विश्व के कितने परसेंट भूकंप आते हैं बेटा यहाँ पर, तो 21% भूकंप आपको देखने को यहाँ मिलेंगे। लेकिन समझने वाली बात है कि इसको मध्य महाद्वीपीय पेटी सेकंड नंबर पे आ गया ये। अब आता है हम लोग सबसे कम भूकंप देखने की बात करेंगे तो पूरे विश्व के 16% भूकंप कहाँ देखने को मिलता है बेटा, तो मध्य अटलांटिक पेटी में देखने को ये मिलेगा। क्लियर हो गई यहाँ तक बातें? अब समझिएगा। तो एक बार जरा मुझे बताइएगा कि सबसे ज्यादा भूकंप हमारे कौन सी महासागर पेटी में देखने को मिलता है, प्रशांत महासागर में। फिर सेकंड नंबर पे कहाँ देखने को मिलता है, कहाँ बेटा, मध्य महाद्वीपीय में होता। थर्ड नंबर कहाँ देखने को मिलेगा, मध्य अटलांटिक पेटी में देखने को मिलेगा। बताइएगा कि प्रशांत महासागर वाले में कितना है, 63 है, मध्य वाले में कितना है, 21 है, और बताइए मध्य अटलांटिक पेटी में कितना है। क्लियर हो गई यहाँ तक बातें? अब ध्यान दीजिएगा। तो आपको बेटा ये इससे याद रखना चाहिए आपको, है ना, इस बात को विशेष ध्यान देना है। अब हम बात करेंगे बेटा इसी में, लेकिन इस बात का समझ में आ गया आपको कि भूकंप हमारे सबसे ज्यादा कहां पर आते हैं। लेकिन याद रखना है बेटा इसमें जोन भी होते हैं। क्या होते हैं बेटा, जोन।
अब जॉन 5 तक पढ़े हैं हम लोगों ने, ये भी आपको पता होना चाहिए कि जॉन होता है 1 2 3 4 5। यदि कोई भी यदि समझना आप लोग कि जॉन नंबर यदि 1 में आ रहा है तो समझना आप लोग बेटा, है ना। यदि कोई भी चीज जॉन नंबर यदि टाइम में है बेटा ये 1 में है तो समझना कि यहाँ पर सर्वाधिक भूकंप आते हैं, सर्वाधिक। जैसे जैसे जॉन कम होते जाते हैं तो जॉन हमारा 2 3 4 5, जैसे हमारे पास हम लोग 5 की तरफ आते हैं समझ लो कि 5 में भूकंप नहीं आते हैं, 5 जॉन में भूकंप नहीं आते हैं। तो जॉन नंबर 5 भूकंप के लिए नहीं है, इस बात का ध्यान देना। इसी आपको समझना होगा 1 2 3 4 5। 1 में सर्वाधिक भूकंप आएंगे, सेकंड में थोड़े कम आएंगे, थर्ड में और कम आएंगे, फोर्थ में ना के बराबर आएंगे, लेकिन 5 में आएंगे ही नहीं। बात समझ आएगी आपको। इसको जॉन में बांटा गया। क्लियर हो गई ये बात? अब समझना। इसी प्रकार यहाँ पर भी आप लोग देख लेंगे, ये हमारा हो सकता है जॉन नंबर 1 हो सकता है पूरा, है ना। हो सकता है इसको हम लोग जॉन नंबर 2 रख दें, 2 3 रख दें। इसका नंबर हो सकता है हम लोग इसका नाम 3 4 5 रख दें, 3 4 3 4 रख दें, और हमारा ऐसे जो बाकी क्षेत्र बचे हुए हैं वो काय में आ जाएंगे, 5 में आ जाएंगे। बात क्लियर हो गई बेटा? इस चीज को आपको समझना। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो ये पूरा समझ में आया कि नहीं आपको? आ गया। ये भूकंप के लिए था, पूरे विश्व में 3 भूकंपीय क्षेत्र को हम लोग विभाजित किया है और तीनों को आप लोगों ने देख लिया। आगे बढ़ो। अब बेटा नाम सुना होगा आप लोगों ने, क्या किसका, है ना, रिएक्टर पैमाने के लिए या बहुत सारी चीजों के लिए आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे, ठीक है। अब भूकंप को मापा कैसे जाता है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है ना। तो ध्यान देते हैं हम लोग। भूकंप को मापने के लिए हमारे पास कुछ यंत्र भी है ना, लेकिन हम लोग पहले इस चीज को समझते हैं, ठीक है बेटा। इसको कितनी तबाही लाता है भूकंप, इस चीज को हम लोग यहाँ देख लेते हैं, ठीक है। या समझते हैं, ठीक है। अब पहले इसके पढ़ने से पहले हम लोग कुछ जानकारी को देखेंगे। देखिए हम लोगों ने पढ़ा होगा कि भूकंप को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, ये बात ध्यान रखना। सिस्मोग्राफ। कौन सा ग्राफ बेटा? सिस्मोग्राफ। समझ, सिस्मोग्राफ का प्रयोग किया जाता है, ये ध्यान। सिस्मोग्राफ करता कैसे है? एक पेन होता है बेटा, क्या होता है? पेन। और उस पर आपको पता होना चाहिए जमीन से गड़ा हुआ एक भाग होता है, ये बात समझिएगा। और यहाँ पर एक स्थिर वाला भाग लगा होता है, इस पे लगा हुआ होता है, ऐसी नॉक बनी होती है, इस पे पेन लगा होता है। अब जैसे जैसे जमीन हमारी कंपन करेगी वैसे वैसे हमारे क्या होगा, यहाँ चलते बने, यानी मैं यहाँ चला के दिखा देता हूँ। तो ऐसे ऐसे करके चलेगा ये, जैसे तेज भूकंप आएगा ऐसे चलेगा, ठीक है। नीचे हमारा ऊपर गया, ऊपर यहाँ पर मंद भूकंप हो गया, ऐसे धीरे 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 चलना शुरू हो जाएगा। इसका मतलब क्या समझे आप लोग कि यहाँ पर भूकंप था तो यहाँ से लेकर यहाँ तक भूकंप क्या था, कम था। समझ आएगा आपको? और यहाँ से देखो तो थोड़ा सा तेज हुआ, और फिर यहाँ से देखो तो सर्वाधिक भूकंप यहाँ से आया। ऐसे करके ये नाप बता देता है कि भाई हमारे यहाँ कहाँ से कहाँ तक है। लेकिन समझना, ये जो स्केल होती है, इस बात को समझिएगा आप लोग कि ये स्केल हमारी शुरू होती है, तो याद रखना होगा 1 से शुरू होती है और कहाँ तक जाती है बेटा? ये 9 तक जाती है, हमेशा याद रखना। कहाँ तक जाती है बेटा? ये 9 तक जाती है। क्लियर हुआ? ये बात समझिए कि 9 तक जाएगी, मतलब ये 1 से शुरू होगी, 0 से शुरू होगी तो 9 तक जाएगी, ये बात आपको पता होगा। लेकिन यहां तक समझना है कि हमारे पास 1 से भूकंप आएगा, यदि मान लो 0 से लेकर 1.9 लगभग 2 के आसपास तक जो भूकंप आएगा वो सिर्फ क्या होगा, है ना, सिस्मोग्राफ से पता चल जाएगा कि भाई हमारे पास में हल्का सा क्या आया था, भूकंप आया। फिर आएगा 2 से लेकर 2.9 मतलब 3 के आसपास हल्के झटके आएंगे, हल्के से झटके आएंगे। समझा गया आपको? हल्के से झटके का मतलब समझ रहे हैं आप लोग? कोई टेबल में आप लोग बैठे हुए और आपने कोई मुक्का मार दिया हो टेबल में, ऐसे आपको झटके नजर आएंगे। क्लियर हो गई ये बात है ना? आगे आपको आया है भाई कि यहाँ पर 3 से 3.9 मतलब 4 के आसपास हम लोग बात करें तो हमारे पास में कोई ट्रक नजदीकी से गुजर जाए तब हमें ऐसा लगता है कि क्या हुआ है, ऐसा लग रहा है कि जमीन खोखली है और हमें क्या हुआ है, उसने हिला दिया। समझा गया आपको? यदि मान लीजिए कि आप लोग कोई ब्रिज में खड़े हुए, देखा कोई ब्रिज में खड़े होते हैं और आप लोग ट्रक गुजर जाए तो देखा वाइब्रेट करता है, कभी देखा आप लोग, है ना? इसी में आपने देखा होगा 4 से लेकर 4.9 में खिड़कियां टूट सकती हैं, दीवारें पर क्या हो सकती है, हल्की सी जो कोई भी फ्रेम टंगा होगा उससे आपको फ्रेम क्या हो सकता है, आपको गिर सकता है। मान लीजिए हमारे पास में घड़ियां लगी हुई है, ये क्या हो सकती है, गिर सकती हैं, मतलब ऐसा कुछ हो सकता है। आगे देखेंगे हम लोग 5 से 5.9 में फर्नीचर हिल सकते हैं, मकाने में दरार आ सकती है। सोचिए
इतना यदि रिएक्टर पैमाने का भूकंप आ जाए, ये एक स्केल होता है बेटा, पहले आपको बता दूं ये स्केल है, रिएक्टर पैमाना ये क्या है, स्केल है। यदि ये क्या हो जाए यहाँ पर से यदि, तो हमारे पास जो जमीन होगी वो क्या हो सकती है, दरारें पड़ सकती है, हमारी बिल्डिंग में क्या आ सकती है, दरारें आ सकती है। हो सकता है कि फिर इसमें 6 से 6.9 के बीच में कच्चे घर गिर सकते हैं। कच्चे घर मतलब जानते हैं जो मिट्टी के बने हुए हैं, ये बात समझिए आप, वो हमारे घर गिर सकते हैं। इमारतें की नींव दरार कर सकती है, अर्थात ऊपरी मंजिलों को क्या हो सकता है, नुकसान हो सकता है, मतलब हमारी ऊपर वाली मंजिल की बिल्डिंग हिल सकती है। याद रखना है। फिर 7 पॉइंट आप लोगों ने देखा होगा 7 से लेकर 7.9 में आता है, इमारतें है ना, मकान गिर जाते हैं, काफी नुकसान हो जाता है। जैसे है ना, आपने देखा होगा भुज में 2001 में और नेपाल में 2015 में क्या हुआ था, नुकसान हुआ था, आपको पता होगा। नेपाल में बहुत जब से क्या हुआ था, भूकंप आया था, इसलिए नेपाल को हमारा जोन नंबर 1 में रखा जाता है। समझाया आपको, क्योंकि यहाँ पर आपको पता होगा प्लेट का क्या होना, आपने प्लेट का नाम सुना होगा। हमारे यहाँ पर पूरी प्लेट 7 प्लेट है, उनको प्लेट क्या होती है, टकराती रहती हैं, हमारी कभी जुड़ जाती हैं। मैं आपको पढ़ाऊंगा अभी कैसे हमारे पास भूकंप के झटके आते हैं। आगे बेटा 8 से लेकर 8.9 की बात करते हैं। इमारतें समेत बड़े पुल गिर जाते हैं और सुनामी का खतरा होता है। सुनामी का मतलब आप लोग को भी बताया था मैंने कि हमारी बड़ी बड़ी जो इमारतें हैं वो क्या हो जाती है बेटा, गिर जाती हैं। लेकिन समझना इस बात को कि जब हमारे पास सुनामी का मतलब ये है कि जापान में आपने देखा होगा कि 2004 में भी हमारे पास जापान में एक सुनामी आई थी, याद होगा आपको। बहुत खतरनाक सुनामी थी, बहुत खतरनाक, सबसे ऊंची सुनामी मानी गई थी। आज याद रखना, सुनामी का मतलब होता है कि समुद्र के नीचे जमीन का हिलना। समुद्र भी तो भाई जमीन के ऊपर ही पानी भरा हुआ है ना, तो ये जमीन जैसे हमारे हिलती है तो इसमें बड़ी बड़ी लहरें क्या होती हैं, वो आना चालू हो जाती है, बड़ी बड़ी लहरें आती हैं। और जैसे बड़ी बड़ी लहरें आएंगी तो क्या होगा, हमारा समुद्र की लहरें भी क्या होंगी, बड़ी होंगी, और वो हमारी जब लहरें आएंगी तो बहुत बड़े बड़े हिस्से में आएंगी और हमारी क्या होगा, समुद्र के शहरों तक पहुंच जाएंगे और शहर को क्या कर देंगी, डुबो देंगी। और याद रखना, डुबो देंगे, बिल्डिंग को गिरा देंगी, बड़े नुकसान कर देंगी। इसीलिए याद रखना उसे हमने क्या नाम दिया है, सुनामी नाम दिया है। क्या नाम दिया बेटा, सुनामी। याद रखना, जापान हमारे पास में नुकसान होने के बाद भी देखो कितनी तेजी से विकास कर लिया। समझेगा आपको ये बात, इसीलिए ध्यान दीजिएगा। तो हम लोग बात करते हैं यहाँ पर कि इसमें इमारतें हमारी सुनामी, तो जापानी शब्द है बेटा ये क्या, सुनामी है ना, सुनामी काय का शब्द है जापानी। आगे ध्यान देना है। इसके बाद बात करेंगे 9, मतलब आ गया कि 9 तक आ गया आपका रिएक्टर। हमारा जो स्केल बनाया गया वो 9 है, लेकिन इससे भी ऊपर जा सकता हो सकता जा सकता है, लेकिन हमारी स्केल तो 9 तक ही बनी है ना। 9 तक यदि हमने नाप भी लिया और 9 तक आ गया तो हम लोग तो नापने वाला सोचो नाप भी दिया होगा स्केल ने, लेकिन उसको देखने वाला कोई बचेगा नहीं, ये बात याद रखिएगा। समझे हम लोग, क्यों, क्योंकि उसमें हम लोग जिंदा बचेंगे, क्योंकि हमने जो लगाएगा वो भी तो वहीं आसपास रहेगा, है ना। हो सकता है वो भी दब जाए, हमारी बिल्डिंग गिर जाए, कुछ हो जाए, वो भी नष्ट हो सकती है, इस बात का ध्यान रखना। सबसे ज्यादा तबाही कोई मैदान में खड़ा हो तो उस धरती को हिलते हुए देखेगी, तभी सुनामी जैसी जापान में 2011 एवं 9 भूकंप के बाद में आपको देखने को मिला था। क्लियर हो गया बेटा यहाँ तक, आगे। अब आप लोगों ने इस स्केल जो हम लोगों ने अभी पढ़ा है कि इतने से इतने तक भूकंप गया है, वो रिएक्टर पैमाना होता है। कौन सा पैमाना होता है, रिएक्टर पैमाना। उसे हम लोग रिएक्टर पैमाना या फिर रिएक्टर स्केल के नाम से जानते हैं। समझा गया बेटा आपको। तो ये हमारी स्केल है, देख रहे हैं आप लोग स्केल को, है ना। और ये आपको देख रहे हैं जिगजैग, ये देखो जैसे जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ तरंग बिल्कुल सामान्य दिखाई दे रही है, जैसे जैसे ये इधर से बढ़ते जा रही है, आप लोग देख रहे होंगे, है ना। जैसे जैसे यहाँ से आती आ रही है, इधर से आती आ रही है, इसी तरह की होती आ रही है, बढ़ती जा रही है। बात समझ आ गया बेटा आपको। तो ऐसे करके तरंगें हमारी बढ़ती जा रही है, यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। क्लियर हुआ, यहाँ तक समझ में आया कि नहीं आपको, आ गया। आप ध्यान से बेटा, इसमें हम लोगों ने जब पढ़ा तो इस चीज को बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा कि भाई हमारी कौन सी तरंगें कौन सी कहाँ पर से गुजरती है, कौन सी कहाँ तक जाती है, इसके बारे में समझते हैं। ठीक है, एक ये पैमाना हो गया, आप लोग देख सकते हैं इसको भी, ठीक है, इसको भी समझ लीजिएगा आप आराम से। यहाँ पर भी कोई वाली बात है, देख लीजिए आप लोग, सिस्मोग्राफ पर आधारित भूकंप की हम लोग इसको भी हम लोग पढ़ सकते हैं। क्लियर हो गया, इसमें स्पष्ट दिखाई दे रहा है। तो आप लोग जो पैमाने को पढ़ेंगे, भूकंप की तीव्रता और तबाही का पैमाना, समझ आ गया बेटा। यहाँ तक कोई क्वेश्चन आएगा तो बन जाएगा आपसे कि पूछा जाएगा कि रिएक्टर पैमाना का अधिकतम मान कितना होता है, 9। कितना होता है, 9। भूकंप को कैसे मापा जाता है, सिस्मोग्राफ से।
पूछा जा सकता है कि हमारे यहाँ सबसे ज्यादा भूकंप वाला क्षेत्र कहाँ है विश्व का, तो है ना, आप लोगों ने देखा कि अभी हमने एक है ना महासागर देखा, प्रशांत महासागर। कौन सा महासागर बेटा? प्रशांत महासागर। तो कितना परसेंट था इसमें? 63%। यदि हम बात करें पीछे की तरफ की, तो हमारे पास में अभी सेकंड नंबर पे कहाँ है? भूमध्य सागर। कितना था? 21%। और इसके बाद में कौन सा था? अंटार्कटिका। कितना था? यहाँ तक क्लियर हुई बातें? चलिए, अब मेरी बात आप लोग समझ गए होंगे शायद, पूरा का पूरा यहाँ तक भूकंप समझ आएगा नहीं आए बेटा? अब एक बात बताना था कि भूकंप जो होते हैं, भूकंप आने के कारण क्या है, ये भी तो हो सकता है ना। भूकंप आने के कारण क्या है, हम लोग कारण को समझते हैं। देखिए, जमीन के अंदर आपको पता होना चाहिए बहुत सारी हलचलें हैं। बहुत सारी हलचल जानते हैं आपको? हलचल का मतलब होता है कि यदि मान लीजिए कि पृथ्वी हमारी अंदर, आपको पता होना चाहिए, मैंने एक बार बताया था आपको कि जमीन के नीचे कितने मीटर जाने पर बेटा? 32 मीटर। कहां जाने पर? नीचे जाने पर 1 डिग्री सेल्सियस तापमान में क्या हो जाती है? वृद्धि हो जाती है। पढ़ाया था एक बार, है ना। दूसरी बात बताया था मैंने आपको कि 32 मीटर जमीन के कहां पर जाने पर? ऊपर जाने पर क्या होता है? 1 डिग्री सेल्सियस तापमान में क्या आ जाती है? कमी आ जाती है। इसी प्रकार से आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग जब ऊपर की तरफ जाते हैं तो हमारा 400 मीटर के ऊपर जाएंगे तो हमारा क्या होगा? ठंड का एहसास होगा, बर्फ जमना शुरू हो जाएगा। क्लियर हो ये बात है? इसलिए पहाड़ों में देखना बर्फ जमा होता है। कभी क्या जमीन पूरक होती तो बर्फ निकला? कभी नहीं निकला ना। हाँ, हमेशा क्या निकलता है? कभी देखना कि हमारे जब बोर का पानी सुबह सुबह आता है तब भी देखिएगा आप लोगों का क्या होता है भाई? पानी गर्म होता है। इसका मतलब हमारी जमीन क्या है? गर्म है नीचे। और ऊपर जाएंगे तो जब भी देखना ऊपर से हमारे यहाँ कोई भी हिमालय से कोई नदी निकलेगी तो उसका पानी कैसा होगा? ठंडा होगा। क्यों होगा? क्योंकि भाई वो बर्फ से पिघलते हुए आ रहा है। चलेगा। तो यदि यही बात आपको ध्यान रखना है तो सोचिए, जमीन के अंदर जब गर्म गलित पदार्थ होगा तो ये भी तो गैस बनाएगा, और जब गैस बनाएगा तो हमारा हो सकता है कि जैसे ही हमारी पृथ्वी से ज्वालामुखी निकलेगी, जैसे ही हमारे पास में लावा मैग्मा होता है नीचे और ऊपर लावा निकलता है तो ये जमीन को तोड़ते हुए निकलेगा, और जमीन टूटेगी तो क्या होगा? कहीं ना कहीं कंपन तो करेगा, तो वही कंपन हमारा एपिसेंटर बन जाएगा, ऊपर वाला भाग, और वही हमारा से P, फिर को S, फिर L तरंग निकलना शुरू हो जाएगी। क्लियर हो गई बात है? पहला कारण ये हो गया कि ज्वालामुखी फटने से क्या हो सकता है हमारा, है ना, कंपन उत्पन्न हो सकता है। तो सबसे पहले पहला कारण ये हो गया। दूसरा कारण क्या हो सकता है? दूसरा कारण हो सकता है तनाव मूलक बल। तनाव मूलक बल। अब ये होता क्या है बेटा तनाव मूलक बल? इसको समझते हैं। तनाव का मतलब जानते हैं आप लोग? तनाव का मतलब होता है कि जहां पर यदि मान लीजिए एक चट्टान ये है, समझना, और दूसरी चट्टान ये है बेटा। एक चट्टान क्या कर रही है? एक इधर की तरफ, मतलब एग्जाम्पल समझते हैं इसको हम लोग, ध्यान दीजिएगा ना। ये एक चट्टान है, क्या बेटा? ये एक चट्टान है, पूरी एक चट्टान, इसको समझना। और यहां पर क्या हो रहा है? ये चट्टान कह रही है कि भाई मैं इधर जाऊंगी, और एक कह रही है मैं इधर जाऊंगी। समझाएगा आपको? दोनों क्या कर रही हैं? एक दूसरे को खींच रही हैं, है ना। अब यहां पर है भाई क्या? अब उसने बोला भाई तेरे को जाना है तो तू कोई रोक नहीं सकता। अब जब एकदम से क्या होगा? यदि मान लीजिए आपने स्कूल में कभी खेला होगा या स्कूल में कभी खिलाया गया होगा आपको, एक रस्सी उधर पकड़ो और एक रस्सी इधर पकड़ो, बीच में कुछ बांध दिया गया रस्सी और एक लाइन खींच दी गई है कि जो व्यक्ति इसको उधर की तरफ खींच के क्या करेगा? पार करेगा, उधर क्या हो जाएगा? वो जीत जाएगा। समझाएगा आपको? जो खींच लेगा वो जीत जाएगा। तो क्या होता है कि जो रस्सी बीच में, यदि वो दोनों बराबर ताकत लगा दी और रस्सी बीच में कमजोर हो गई और बीच से रस्सी टूट जाएगी तो क्या होगा बताइए आप जो बीच वाले भाग है, तो बताइए दोनों तरफ हमारी क्या आ गई? तबाही होगी क्या नहीं होगी? दोनों हमारे एकदम से खींचेंगे, दोनों धड़ करके पीछे, ऐसे होगा। अब आप समझ सकते हैं कि क्या होगा? नुकसान होगा नहीं होगा? होगा ना। यही बात तो, यही पर वही बात। जब सोचिए एक व्यक्ति ने खींचा आराम से तो कोई दिक्कत नहीं थी, गिरे नहीं थे, लेकिन जब बीच से टूट गई तो एकदम से झटका उत्पन्न हुआ, और झटका उत्पन्न हुआ तो क्या होगा? दोनों समझाएगा। ऐसे यहां पर कंडीशन है।
तो बेटा जब ये एक दूसरे के खींच रहे हैं तो सोचिए ये चट्टान हमारी जब इससे अलग हो जाएगी, जब अलग होगी तो एकदम से क्या होगा, कंपन होगा कि नहीं होगा। जब कंपन होगा तो हमारी ये जमीन के अंदर है ये प्लेट और एकदम से तनावमूलक बल लगने के कारण ये अलग हो गई तो एकदम से टूटेंगी तो हमारे झटका उत्पन्न होगा कि नहीं होगा। एक कारण इसको हम लोग बोल सकते हैं, तो एकदम से क्या होगा, इसमें झटका उत्पन्न होगा, इससे भी क्या होगा बेटा, कंपन उत्पन्न होना शुरू हो जाएंगे हमारे पास में। समझा गया आपको? एक हो गया हमारा कौन सा बेटा, तनावमूलक बल। समझा गया आपको? एक आता है हमारे पास में संपीड़न बल। कौन सा बल लगता है बेटा, एक संपीड़न बल। अब संपीड़न बल क्या होता है ये बात को समझिएगा, संपीड़न बल। अब इसी में समझा देता हूं मैं संपीड़न बल आपको, ये ध्यान दीजिएगा, इसको ही समझते हैं। संपीड़न बल में हम लोग इस चीज को देखेंगे कि अब हमारे पास में ये डायरेक्शन क्या हो जाएगा, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अब इसको इधर कर दो, इसको यहां रख दो और इसको यहां रख दो, ठीक है बेटा। आगे देखते हैं, इधर ध्यान देंगे। अब क्या हो रहा है कि देखो ये चट्टान इधर की तरफ जा रही है, इधर की तरफ जा रही है, दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, इधर की तरफ आ रहे हैं। तो सोचिए जब आप लोग ऐसे करके आपका हाथ आराम से आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रही है, लेकिन एकदम से आपका हाथ झटके से ऐसा आएगा तो कंपन करेगा कि नहीं करेगा, करेगा। इसका मतलब क्या हो रहा बेटा कि जब दोनों चट्टान आपस में क्या हो जाएंगी, एक हो जाएंगी, तो यहाँ पर क्या होगा बेटा, जब यहाँ पर मिलेंगी तो यहाँ एक कंपन उत्पन्न होगा। क्या होना शुरू हो जाएगा बेटा, यहाँ पर कंपन उत्पन्न शुरू हो जाएगा। हो जाएगा आपसे। इसीलिए याद रखना कि जब दोनों चट्टान आपस में मिलेंगी तो क्या हो जाएगा, कंपन उत्पन्न करेगा, और इसी को हम लोग क्या बोलेंगे। समझा गया बेटा आपको, आ गया? तो इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, कौन सा बल, संपीड़न बल के कारण आएगा। क्लियर हो गया? प्लेट के हिलने के कारण, प्लेट के हिलने के कारण, अब अगर प्लेट हमारी समुद्र में हिल जाए तो सुनामी आ जाएगी, और हमारी पृथ्वी में हिल जाए तो भूकंप आ जाएगा। समझा गया? तो भूमि का कांपना, कभी आपने सुना होगा कि भाई भूमि का कारण समुद्र का कांपना नहीं होता है, क्या होता है, भूमि का कांपना होता है, क्योंकि समुद्र के नीचे तो जमीन है ही, तो वो कांपेगी तो क्या होगा, प्लेट बनेगी। समझा गया आपको? तो वो हमारा सुनामी लेके आएगी। तो समुद्र में आए तो सुनामी और जमीन में आए तो भूकंप। क्लियर हो गया? ये बात समझिएगा। तो ऐसे कारण हमारे पास में है और कारण भी, लेकिन हम लोगों ने अभी इतने 3-4 कारण जो देखा इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, समझ गए होंगे आप लोग। ठीक है बेटा, यहाँ तक क्लियर हुआ है ना? तो ये था हमारा क्या बेटा, क्या था, भूकंप। समझ आ गया? तो आगे नोट करें इसको, पहले नोट करें।